आवाज़ आ रही है। देखिए मैं दरवाज़ा बंद खोलता हूँ फिर बंद करता हूँ, ये आवाज़ आ रही है और इसको मैं चेक करवाता हूँ। भी ये देख सकते हैं, मैंने दोबारा बंद किया तो आवाज़ आ रही है। तो ये देखें आवाज़ भी ख़त्म हो गई है, बिल्कुल ओके हो गई है। फ्रेंड मेरा नाम है हसन और आप देख रहे हैं हसन टेक्निक। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख रहे हैं ये ओशान X7 है। इसके अंदर ये मसला आ रहा है कि इसका जो फ्रंट लेफ्ट डोर है इसके अंदर मसला आ रहा है कि इसके अंदर आवाज़ आ रही है। देखिए मैं दरवाज़ा बंद खोलता हूँ फिर बंद करता हूँ, ये आवाज़ आ रही है और इसको मैं चेक करवाता हूँ। भी ये देख सकते हैं, ये कोई चीज़ लूज इस तरह की आवाज़ आ रही है, आप देख सकते हैं। मैं इसको इस आवाज़ को हम आज सॉल्व करेंगे। मुझे कमेंट भी आया था एक भाई का कि इसके बारे में वीडियो बनाए, मेरे दरवाजे में आवाज़ आ रही है, तो आज इसके बारे में मैं वीडियो बना रहा हूँ आपके लिए। तो इसको अभी हम कोशिश को खोलता हूँ। इसको किस तरह खोलते हैं आपके लिए अलग एक वीडियो बनाई हुई है मैंने, उसको भी आप जाके देख सकते हैं। ओशान X7 के डोर कार्ड को आप किस तरह खोल सकते हैं, तो उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँ। एंड स्क्रीन में भी उसको मैं इंस्टॉल कर दूँगा, वहाँ जाके आप एंड स्क्रीन में देख सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। अभी मैं कोशिश जल्दी जल्दी से खोलता हूँ। ये वीडियो मैं नहीं दिखाऊंगा क्योंकि ऑलरेडी इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई हुई है किस तरह आपने खोलना है इसको। तो मैं कोशिश खोलता हूँ अब इसकी और आपको चेक करवाता हूँ आगे। तो ये देख सकते हैं अभी मैंने दोबारा बंद किया तो आवाज़ आ रही है, आप देख सकते हैं। मैं खोलता हूँ, कोशिश मैंने खोली हुई है इसकी, देख सकते हैं आप प्रॉपर ये आवाज़ आ रही है। अभी मैं इसकी शीट उतारता हूँ फिर चेक करवाता हूँ आपको कहाँ से आवाज़ आ रही है। ये देख सकते हैं हमने कोशिश जैसे ही खोली तो ये बोल्ट देख सकते हैं तीनों ये लूज़ पड़े थे। 10 के मोटर के विंडो मोटर होती है इसकी, ये उसके बोल्ट होते हैं, ये लूज़ पड़े थे। इसको भी हम टाइट करते हैं और आपको आवाज़ चेक करवाते हैं। दोबारा टाइट करो इसको, ये बिल्कुल ही लूज़ पड़ी थी। तो ये देख सकते हैं आवाज़ हमारी जो है वो ओके हो चुकी है अब। तो अभी मैं दोबारा दरवाजे को खोलता हूँ और इसको बंद करता हूँ। ये देखें अब आवाज़ हमारी बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो अभी हम इसको पैक करते हैं और पैक करवा के भी आपको चेक करवाते हैं फाइनल। तो फ्रेंड जी हमारी गाड़ी फुल पैक हो गई है, ठीक है। अब आवाज़ भी कोई नहीं आ रही, आपको मैं चेक करवा देता हूँ। तो ये देखें आवाज़ भी ख़त्म हो गई है, बिल्कुल ओके हो गई है। तो कैसी लगी आज की मेरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं ताकि मैं और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके लिए लेके आता रहूँ। जब तक अगली नई वीडियो नहीं आती तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।